फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज एक मरतबा फिर नई वीडियो के साथ, इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हम हाजिर हैं। अच्छा जी, गर्मी का मौसम स्टार्ट है और आपको पता है टेम्परेचर इस टाइम 30 से ऊपर जा चुका हुआ है। ये अभी मैंने दाना डाला था और कुछ साथ मैंने देखा है कि मुर्गियों को बहुत ज़्यादा एक तो पानी की ज़रूरत पड़ रही है, बहुत ज़्यादा पानी पी रही हैं। और दूसरा लाजमी सी बात है, ये हम 14 नंबर फीड डाल रहे हैं और इसमें हमने अभी कुछ परसेंटेज दाने की दाना ऐड किया है। लेकिन अगर ये 13 नंबर फीड डाल रहे हैं तो ये फीड भी गर्म होती है, तो इसलिए ये सब्ज़ चारा डालना शुरू किया। ये पालक के पत्ते हैं जो मैंने अभी काट के डाले हैं। तो मैंने कहा मैं आपको बताऊं कि अब जो मौसम स्टार्ट हो गया है, सब्ज़ियों की हरी सब्ज़ी की हरियाली की इनको ज़रूरत पड़ेगी। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी मुर्गियां हेल्दी एक्टिव रहें और बीमारियों से बचे रहें, तो आपने इसमें धनिया, पुदीना, पालक, मेथी और जो प्याज हो गए, प्याज बहुत ज़रूरी है, प्याज लाजमी डाला करें। अदरक, लहसुन, उसके अलावा जो क्या कहते हैं, बैंगन, कद्दू, लौकी, सब्ज़ियां इस तरह से आप डालना स्टार्ट करें। इससे बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता है। इनका जिगर ठंडा रहता है, अंदर से सारा प्रॉपर निज़ाम इनका ठीक रहता है, इनको गर्मी की शिकायत नहीं होती। वेट जो है मुर्गी का ठीक रहता है, हेल्दी रहते हैं, एक्टिव रहते हैं। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। और ये देखें माशाल्लाह से। और इसमें एक और चीज़ भी होगा, जब आप इसको हरी सब्ज़ियां डालेंगे, उससे आपको ये फ़ायदा होगा कि जितने भी आपके जो अंडे हैं ना, जिसको हम कहते हैं कि जी ऑरेंज जर्दी वाले अंडे हाई, जिसमें ज़्यादा प्रोटीन होती है, वो जो है वो अंडे मुर्गियां देना स्टार्ट कर देती हैं। तो ये एक जिस तरह से हमने आपसे वादा किया है कि आपको हम जो करते हैं वो दिखाएंगे, क्योंकि बताना और उसके बाद पीछे करना उसमें फ़र्क होता है। इसीलिए हम आपको ये सारी चीज़ें दिखा रहे हैं ताकि आप लोग इससे सीखें और आप लोग भी अपने फार्मिंग को थोड़ा बेहतर करें। अच्छा, ये देखें, एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप ये मुर्गियाँ देखें, इनकी आप कलगियाँ देखें, तो ये बिल्कुल गुलाबी लाल लाल सी कलगियाँ, ये हेल्दी और एक्टिव मुर्गी की निशानी होती है। अगर ये कलगियाँ लाल ना हो, इसमें थोड़ा सा गुलाबीपन आ जाए या ड्राइनेस आ जाए, इट मीन्स कि आपकी जो मुर्गा है या मुर्गी है, उसके अंदर का जो लीवर है वो सही काम नहीं कर रहा, या उसको बुखार है, या फिर उसको कोई और मसला है। तो इसलिए जैसे ही ये ऐसी चीज़ आप देखें तो फ़ौरन से पहले जो है वो आप जो है उसको उसकी बेहतरी की तरफ जाएं, उसके इलाज की तरफ जाएं। तो बाकी जो इस टाइम मुर्गी है वो फीड उसने खाना थोड़ी कम कर दी है, इसी वजह से हमने बीच में दाल दाना और जो बाकी गंदम वगैरह वो बीच में ऐड करना थोड़े स्टार्ट किए, ताकि मुर्गियों को अंदर से गर्मी ना लगे। और दूसरा ये कि हमने ये हरा सब्ज़ी जो है उसको डालना शुरू कर दिया। पानी का सबसे ज़्यादा ख्याल रखें और पानी में कोशिश करें कि अब तो विटामिन वगैरह स्टार्ट कर दें, क्योंकि डिहाइड्रेशन वगैरह ना हो और मुर्गी जो है वो अंदर से जो उसकी, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा मुर्गी ने पानी पीना है, तो पानी के तरीके से अब आपने उसको उसकी न्यूट्रिशन जो है वो सारी की सारी पूरी करानी है। तो बाकी ये माशाल्लाह से आप देख लें, ये अभी दाना मैंने डाला है, फीड मैंने डाली है, मुर्गियाँ माशाल्लाह से देखें। ये हम यार का हमारा ब्रीडर है, सामने रेडी करा, अल्हम्दुलिल्लाह हैचिंग वगैरह भी स्टार्ट हो गई है और अंडे वगैरह भी आ रहे हैं। ये हमारा हेरिटेज का सेट है, जिसमें 3 मुर्गियाँ और 1 मुर्गा माशाल्लाह से आ रही है हेरिटेज। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो वीडियो है वो एंड तक देखा करें, ताकि उसमें जो इन्फॉर्मेशन है सारी वो आपको प्रॉपर मिल सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।